हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी लोग। मेरा नाम सौम्य और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल टेक्निकल सौम्य। तो आज हम बात करने वाले हैं पोको X3 के बारे में, जिसका प्राइस है फ्लिपकार्ट पे 16,000 रुपये। तो आप वहां जाके परचेस कर सकते हैं, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। तो आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो इसका बॉक्स मिलता है हमको, जिसका अपन ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद अपन को सबसे पहले तो ये कवर केस मिलता है, और ये मेड इन इंडिया है। सबसे अच्छी बात इसकी ये इसका बॉक्स है, और इसमें हमें कवर मिला है एक वाइट कलर का। ये मोबाइल है जिसको अपन देखते हैं खोल के भी। तो ये हैवी बहुत है और मोटा भी बहुत है, लेकिन अच्छा है। हमें 33 वोल्ट का चार्जर दिया गया है इसके साथ, और सी टाइप केबल दी गई है। 6 GB 64 GB रोम है इसमें, और एक्सपेंडेबल अप टू 512 GB तक हो सकती है। डिस्प्ले की बात करें तो 6.7 इंच की फुल HD प्लस डिस्प्ले है, और ये हमें केस मिला है इसमें वाइट कलर का केस मिला है। ये हमें पिन मिली है सिम कार्ड के लिए। ये सी टाइप केबल, और इसमें सबसे अच्छी बात स्नैपड्रैगन 732 प्रोसेसर के साथ दिया गया है पोको की तरफ से। 6000 की mAh की बैटरी है इसमें। तो आइए मोबाइल स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो। और ये ऊपर हमें रिमोट दिया गया है, रिमोट सेंसर, जिससे अपन टीवी चला सकते हैं। तो आइए स्टार्ट कर लेते हैं इसको सबसे पहले तो। स्टार्ट हो गया ये। जैसे कि देख सकते हैं आप, ये चल गया है। अब इसका सबसे पहले कैमरा देखेंगे अपन, कैमरा कैसा है इसका। स्मूथ टच है, स्मूथ चल रहा है। हाँ, तो देखते हैं अब इसका कैमरा कैसा है। कैमरा अच्छा है इसका, और ये जूम करने पे भी नहीं फटता। जूम करके भी देखेंगे कैसा कैमरा है इसका। कैमरा तो अच्छा देते हैं यार पोको। देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं फट रहा है कैमरा। $64 भी है इसमें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, और बता देना अगली वीडियो किसके बारे में चाहिए। अगली वीडियो में हम पोको X3 वर्सेस पोको M2 Pro की टेस्टिंग करेंगे, कैमरा टेस्ट। तो जब तक के लिए गुड बाय एंड सी यू।